यह दुबला पतला हाथी और उसका मालिक घूमने के लिए गांव आते हैं। तभी कुछ लोग उसकी पतली हालत का मजाक उड़ाने लगते हैं। दुखी होकर हाथी और उसका मालिक हरे भरे गन्ने के खेत में चले जाते हैं। वहां हाथी का मालिक उसे खूब सारा गन्ना खिलाता है और खुद बादाम खाता है और हाथी को भी बादाम खिलाता है। धीरे धीरे दोनों के शरीर ठीक होने लगते हैं। फिर वे दोबारा गांव वापस आते हैं। लोग उन्हें देखकर हैरान रह जाते हैं। यह क्या, आपने अभी तक इस मालिक को लाइक